हेलो गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आई एम विवेक एंड यू आर वाचिंग स्पोकन इंग्लिश सविता। अगर आप चाहते हैं कि हम बिल्कुल फ्री में, वो भी आसान शब्दों में अंग्रेजी सीखें, उसका पूरा सोल्यूशन है स्पोकन इंग्लिश सविता। और इस चैनल पे आपको पूरा वीडियो अपलोडेड है, तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर आपको स्पोकन इंग्लिश सविता का लोगो दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। ऊपर की साइड में आपको होम वीडियो शॉर्ट प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें से आपको प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद वहाँ बहुत सारे प्लेलिस्ट आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से आपको स्पोकन इंग्लिश फॉर यू वाले एक प्लेलिस्ट मिलेगा, जिसको आपको टच करना है। और उसके बाद आप वहाँ पर डे 1 डे 2 और इस तरीके से आपको वीडियो मिल जाएंगे, वो देख सकते हैं। और उससे आपका इंग्लिश का जो पावर है, आप देखिए इंग्लिश इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो हमने डे बाई डे देखा है इनका प्रैक्टिस, तो ये भी हमारे चैनल पर अपलोडेड वीडियो है, जिसका प्लेलिस्ट का नाम है कन्वर्सेशन। उस पर जाके आप आसानी से प्रैक्टिस की पावर को इंक्रीज कर सकते हैं। और साथ ही साथ बिहार बोर्ड का क्लास 3 से लेकर क्लास 10 तक का वीडियो भी अपलोडेड है, और वहाँ से देखिए आप इंग्लिश बुक को आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब अपनी क्लास में। आज प्रस्तुत है क्लास 5 का बिहार बोर्ड का ब्लॉजम बुक का चैप्टर नंबर 2, या बोल सकते हैं लेसन नंबर 2। और इस कहानी जो पढ़ेंगे, यानी जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर का नाम है द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी, यानी पाँव रोटी की महक और रुपए की खनक। जी हाँ, आपने इसे सुना। आज हम लोग इसी चैप्टर को पूर्ण तरह से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए हम लोग चैप्टर को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले हम लोग इसका वार्मअप देखेंगे। और अगर आपने चैप्टर 1 का नहीं देखा है, तो आप लिंक देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, और चैनल पे भी जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो वार्मअप में है फर्स्ट क्वेश्चन, हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स? है मतलब क्या, यू मतलब आप, एवर मतलब कभी भी, बिन मतलब हाँ, टू अ शॉप किसी दुकान में, सेलिंग मतलब बेचना, बेकरी आइटम मतलब होता है जिससे आप पाव रोटी की जो आइटम्स होते हैं, सामान, उन सब। तो सेंटेंस का हिंदी अर्थ ये हुआ कि क्या आपने किसी दुकानदार को बेकरी सामान बेचते हुए देखा है? अगर आप देखे हैं तो उत्तर देंगे यस, वंस आई हैव बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम्स। इसका हिंदी मीनिंग होता है हाँ, मैंने किसी दुकानों में देखा था। दूसरा प्रश्न है, हैव यू स्मेल्ड द डेलिकस प्रोडक्ट देयर? है मतलब क्या, यू मतलब आप, स्मेल्ड मतलब महक, क्या, डेलिकस मतलब होता है स्वादिष्ट, प्रोडक्ट मतलब होता है सामान, देयर मतलब वहाँ, यानी जहाँ आपने एक बेकरी आइटम को देखा था, उस दुकानदार को देखा था जो बेकरी आइटम बेचता है। क्या आपने वहाँ का जो प्रोडक्ट है, जो वो बनाता है या बेचता है, वो प्रोडक्ट को क्या आपने सूंघ के देखा है कि किस तरह का वो डेलिकस है, किस तरह का उसका स्वाद है, किस तरह की महक है? अगर आप देखें हैं तो उत्तर देंगे यस, आई हैव स्मेल्ड द डेलिकस प्रोडक्ट देयर। बस इतना ही उत्तर देना है। फिर आपका थर्ड नंबर प्रश्न है, हाउ डिड यू फील? आप कैसा महसूस करते हैं या किए? तो उसका उत्तर देंगे द स्मेल ऑफ द डेलिकस प्रोडक्ट ऑफ बेकरी आइटम्स इज वेरी टेम्पटिंग। द स्मेल इज सो दैट इट अट्रैक्ट मी टू अ टेस्ट ऑफ आइटम, यानी है कि जो हमारा स्वादिष्ट बेकरी का जो प्रोडक्ट था, वो मुझे बहुत महक आई और मुझे बहुत अच्छा लगा। उसकी स्मेल इतना अच्छा था कि मुझे आकर्षित करते करते एक टेस्ट भी मैंने लिया उस बेकरी का। ठीक है, ये हम लोग उत्तर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा चैप्टर को। तो चैप्टर में लिखा है, देयर वाज वंस अ स्ट्रेंगी बेकर बट ही बेक्ड डेलिकस ब्रेड। देयर वाज वंस अ स्ट्रेंगी बेकर मतलब होता है, देयर मतलब था, मतलब वहाँ था, वाज मतलब था, वंस एक बार, और एक स्टेंगी बेकर मतलब क्या होता है? स्टेंगी बेकर मतलब होता है एकदम कंजूस व्यापारी या कंजूस बेकर। बट किंतु ही बेक्ड वो पकाया करता था डेलिकस ब्रेड मतलब होता है स्वादिष्ट पाव रोटी। यानी इस सेंटेंस का अर्थ हुआ कि एक कंजूस बेकर वाले एक व्यक्ति था, या वहाँ एक कंजूस बेकर का व्यक्ति था, किंतु वह बहुत अच्छे पाव रोटी पकाया करता था। तो अब हम लोग देखते हैं
नेक्स्ट पेज। तो अब हम लोग नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं और अभी हम लोग जानेंगे कि नेक्स्ट पेज में क्या है। तो नेक्स्ट पेज वाला सेंटेंस है देयर वाज अ पुअर मैन। देयर मतलब वहाँ, वाज मतलब था, और मतलब एक, पुअर मतलब गरीब, मैन मतलब आदमी, यानी वहाँ एक गरीब व्यक्ति था। He was to enjoy sweet smelling bread, but he did not have any money. He was, वो चाहता था, क्या चाहता था? Enjoy sweet smelling, मतलब वो आनंद लेता था किसका? वो स्वीट का, वो पाव रोटी का, स्मेलिंग महक, ब्रेड पाव रोटी का, बट लेकिन he did, उसके पास, not have नहीं था, any money कोई मनी। उसने मीठी सुगंध वाली जो पाव रोटी का आनंद बहुत अच्छा लगता था, लेकिन उसके पास खाने के लिए रुपए नहीं थे। सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे, यानी तो आपका नेक्स्ट है सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे एंजॉइंग द नाइस स्मेल ऑफ बेकिंग ब्रेड। सो इसीलिए ही वुड स्टैंड मतलब वह वहाँ रुकता था, स्टैंड मतलब वहाँ खड़ा रहता था, आउटसाइड बाहर, द बेकरी एवरीडे मतलब जहाँ बेकरी का दुकान था वहाँ उसके बगल में वह प्रतिदिन खड़ा होता था, एवरीडे मतलब प्रतिदिन, एंजॉइंग मतलब आनंद लेता था, द नाइस स्मेलिंग ऑफ बेकरी ब्रेड एक अच्छी महक पाव रोटी की जो वो ताज़ा ताज़ा बनाता था, उसकी जो सुगंध आपको होती है वो उसको बहुत अच्छी लगती थी। द बेकर वॉज वेरी एंग्री विद द पुअर मैन, इसका मतलब हुआ द बेकर मतलब जो बेकर था, वाज था, वेरी एंग्री बहुत गुस्से में, किसके साथ, किसके लिए, विद साथ, द पुअर मैन गरीब व्यक्ति के लिए, मतलब वह बेकर बहुत गुस्सा होता पुअर मैन पर, गरीब व्यक्ति पर, जब वो जो है हमारे जो अभी जो ताज़ा ताज़ा बनाता था ब्रेड उसका वो सुगंध लेता था और इससे उसको बेकरी को खूब गुस्सा आता था, यानी बहुत गुस्सा आता था। यानी उसका कहना ये था कि अगर कोई खाते हैं तो पैसा तो देना ही पड़ेगा, लेकिन जो सुगंध भी करता है उसको भी पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, he felt that anyone who smelled his delicacy product should pay for the smell। जो मैंने बोली अभी उसी का है कि he felt, उससे लगा, that कोई भी मतलब anyone मतलब कोई भी, who smelled his delicacy product मतलब अगर वो कोई भी उसकी मनमोहक delicacy प्रोडक्ट की जो एकदम स्वादिष्ट सामान थी, जो पाव रोटी थी, should pay for the smell, अगर कोई वो सूंघेगा, स्मेल मतलब सूंघना, शुड मतलब करेगा या करना चाहिए, पे फॉर मतलब पैसा देना चाहिए, फॉर स्मॉल यानी सूंघने की। तो इस सेंटेंस का अर्थ हुआ कि उसको लगा कि कोई व्यक्ति उसकी डेलिकॉस प्रोडक्ट से सूंघता है, फिर उसके मन में आया कि नहीं, अगर कोई भी सूंघेगा तो उसको पैसा देना पड़ेगा। सो ही टुक द पुअर मैन टू कोर्ट, इसीलिए ही टुक द पुअर मैन गरीब व्यक्ति को ले गया कोर्ट में, कोर्ट न्यायालय के पास ले गया, यानी न्यायाधीश ले गए। तो अब नेक्स्ट पेज क्या होता है, चलिए हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट है द जज हर्ड द बेकर कंप्लेंट पेटेंटली, मतलब द जज न्यायाधीश, हर्ड सोचा यानी सुना, द बेकर जो बेकर्स की कंप्लेंट शिकायत थी, पेटेंटली एकदम धैर्यपूर्वक, यानी जो जज था वह बेकर की शिकायत को धैर्यपूर्वक सुना। देन ही आस्क्ड द पुअर मैन डू यू हैव एनी मनी, वो उसके बाद देन मतलब उसके बाद ही आस्क्ड उसने पूछा, द पुअर मैन गरीब व्यक्ति को क्या पूछा, डू यू हैव एनी, डू मतलब क्या, जो मतलब आपके, है मतलब पास, एनी मतलब कोई या कुछ, मनी मतलब रुपए, यानी क्या आपके पास कुछ पैसे हैं। तो फिर पुअर मैन क्या कहता है, देखिए, द पुअर मैन सर्च हिज पॉकेट्स एंड प्रोड्यूस 2 स्मॉल कॉइन्स, दिस इज ऑल मनी आई हैव, ही सेड टू द जज। तो इसका मतलब हुआ कि द पुअर मैन यानी जो गरीब व्यक्ति था वो सर्च्ड खोजा, हिज पॉकेट्स उसको अपने पॉकेट में जो उसकी जेबी थी उसमें, एंड प्रोड्यूस्ड और निकाला, खोज के निकाला 2 स्मॉल कॉइन्स, 2 मतलब 2, स्मॉल मतलब छोटा, कॉइन मतलब
सिक्के। यानी जो गरीब व्यक्ति था वो अपने पॉकेट में खोज खोज के दो छोटे छोटे कॉइन्स निकाले और बोला, दिस इज ऑल मनी आई हैव, ही सेड टू द जज। यानी दिस इज मतलब यह है, ऑल द मनी सारे पैसे या सारे रुपए, आई हैव जो मेरे पास है। ही सेड टू द जज, उसने किसको बोला? जज को बोला कि यही वे रुपए हैं जो मेरे पास हैं। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन। जज यानी कौन? जो जज था, न्यायाधीश, वो टुक मतलब लिया, द मनी रुपए को, किससे? फ्रॉम मतलब से, द पुअर मैन गरीब व्यक्ति से लिया। द बेकर वाज डिलाइटेड, मतलब जो बेकर था यानी जो बेकर बनाया करता था वह बहुत ही उत्साहपूर्वक, मतलब वो अंदर बहुत उत्साह था, क्योंकि वो उसके दिमाग में था कि अब ये जो हमारे जज हैं ये रुपये हमको देगा। तो वही ही स्माइल्ड एंड अगली हेल्ड आउट हिज हैंड टू टेक द मनी फ्रॉम द जज। ही स्माइल्ड, उसने मुस्कुराया, एंड अर्ली मतलब बहुत जल्द, हेल्ड मतलब हाथ आगे की ओर बढ़ाया, आउट हिज हैंड मतलब वो अपने हाथ से वो अपने जज के हाथ तक अपने हाथों को पहुंचाया। किसके लिए? टू टेक लेने के लिए, द मनी फ्रॉम द जज मतलब रुपए किससे? जज से लेने के लिए। बट द जज डिड नॉट गिव मनी टू बेकर, लेकिन जो जज था वह मनी रुपए बेकर को नहीं दिया। अब देखिए, ही ओनली जिंगलिज्ड द कॉइन टुगेदर, ही ओनली उसने केवल, जिंगलिज मतलब होता है झनझनाना, तो कॉइन मतलब सिक्के, टुगेदर मतलब एक साथ, यानी उसके पास जो 2 स्मॉल कॉइन्स थे, 2 छोटे छोटे जो सिक्के थे, उसको जज ने ऐसे खुंखारा। He then returned them to the poor man, saying punishment should fit the crime. यानी उसके बाद उसने क्या क्या रिटर्न कर दिया, पैसे को किसके साथ? जो गरीब व्यक्ति था उसको रिटर्न कर दिया, लेकिन जो बेकर था उसको रुपये फिर खुरा के नहीं दिया, वो पुअर को दे दिया, क्योंकि जो बेकरी था वो हाथ बढ़ाया था आगे की ओर, लेकिन उसने उसको रुपये नहीं दिया। वो किसको दिया? गरीब व्यक्ति को। और बोलते हुए किसको बोला? बेकरी को बोला, पुनिशमेंट शुड बी फिट द क्राइम, यानी जो सज़ा होती है वो अपराध जो होती है वो गलती के अनुरूप होती है। और फिर बोले, द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ द ब्रेड शुड बी द साउंड ऑफ द मनी, यानी पाव रोटी की सुगंध की रुपए और मनी की जो साउंड है खनखनाहट वो बराबर है। और मैं आपको एक जो चैप्टर था इसका मैं अगर समराइज करें तो मैं शुरू से हिंदी में कहानी बताता हूँ कि एक बार क्या था, एक दुकान था, दुकान में एक बेकरी मतलब व्यक्ति था, बहुत ही कंजूस व्यक्ति था, लेकिन वो जो दुकान जिसके लिए वो दुकान खोला था बेकरी के लिए, वो बहुत ही स्वादिष्ट बनाया करता था। बेकरी मतलब पाव, बहुत स्वादिष्ट बनाया करता था। अगर आप देखे होंगे कोई चीज़ किसी दुकान में गरम गरम होती है तो उसकी क्या निकलती है, कुछ उसकी जो आप बोल सकते हैं धुआं निकलती है, वो जो होती है ना महक, वो रोड तक आती है। तो वहाँ एक गरीब व्यक्ति रहता था, गरीब व्यक्ति ने उसको बहुत पसंद आई, क्या वो उसकी जो सुंगहाट आती थी मिठाई की, मतलब जो उसके पाव रोटी थी उसकी, उसे बहुत अच्छी लगती थी और मन होता था खाने का, लेकिन उसके पास रुपए नहीं थे, इसीलिए वह बाहर ही स्टैंड बाहर ही क्या रहता था, दुकान के बाहर ही खड़ा होके पाव रोटी की सुगंध को सूंघता था और उसे आनंद लेता था। लेकिन यह बेकरी को अच्छा नहीं लगता, यानी जो बेकरी बेचता था उसको ये अच्छा नहीं लगता। वह सोचता था कि जो खाता है वो तो पैसा देगा ही देगा, लेकिन जो सूंघता है वो भी मेरे को पैसा देगा, ये हुई बराबर। तो इसीलिए उसने क्या किया, गरीब व्यक्ति को कोर्ट ले गया। फिर जज ने क्या किया, जो बेकरी था, जो बेकर बेचता था, उसकी शिकायत को धैर्यपूर्वक सुना, ठीक है। उसके बाद उसने गरीब व्यक्ति से बोला कि क्या आपके पास मनी है, रुपए है। गरीब व्यक्ति खोजा अपनी पॉकेट में और 2 छोटे छोटे सिक्के निकाला और बोला कि ये वही पैसे हैं जो मेरे पास हैं। किसको बोला? जज को। जज ने क्या किया, उस मनी को लिया और हाथ से झुनझुनाया, फिर बोला, अब जो झुनझुनाया तो बेकर जो था वो
बहुत ही खुशी मन में खुशी हो गया। उसको लगा कि अब जो हमारा जो जज है ये मेरे को पैसा देने वाला है। लेकिन और वो सोचा और उसके बाद वो अपने हाथ आगे की ओर बढ़ाया। किसके आगे की ओर? जज के आगे की ओर। किस लिए? फ्रॉम द मनी, मतलब वो जो रुपए थे जज के पास वो लेने के लिए। लेकिन जज ने उसको रुपए नहीं दिया, तो वो केवल झुनझुनाया 2 सिक्के को। और उसके बाद वो क्या बोला आपको पता है? उसके बाद वो बोला कि जो पनिशमेंट होती है, जो सज़ा होती है, वो गलती के अनुसार अपराध के अनुकूल ही होती है। और बोले कि सूंघने के रुपए, मतलब पावरोटी के सूंघने के रुपए और मनी की साउंड जो है, मतलब रुपए की साउंड बराबर है। और इसी तरीके से हमारे चैप्टर ख़त्म होता है। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चंस आंसर के साथ। तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। थैंक यू।